बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी मुहम्मदिन व आलिहि व असहाबिहि व बारिक व सल्लम मोहतरम नाज़रीन इकराम आज एक प्यारे भाई अहले दरूद भाई ने मुझे व्हाट्सएप पर अपने ख्वाब की ताबीर के बारे में सवाल किया है आए पहले उसका सवाल हम सुनते हैं फिर उसके बाद इंशाल्लाह ताला आपको मुकम्मल डिटेल के साथ जवाब दिया जाएगा का आपसे हम बात शेयर करना चाहते हैं मेरा नाम सरफराज भट्टो है मैं कम्बर लाड़काना से बात कर रहा हूँ सिंध से ठीक है सही कम्बर लाड़काना से बात कर रहा हूँ और सही हमारा एक अर्ज़ है कि मुझे ख़्वाब में मुझे तादाद बताया गया कि आप पाँच हज़ार दुरुद पड़ा करो उसने कहा आप कितने दुरुद पढ़ते हो मैंने कहा सही मैं अभी तो मैं एक हज़ार पहले तो मैं पाँच हज़ार भी पड़ता था छः हज़ार सात हज़ार मैं उस ख़्वाब में इसे बोल रहा हूँ उसने कहा कि दुरुद का तादाद बढ़ा दो और फिर मैंने कहा मैं अभी तो एक हज़ार पढ़ता हूँ उसने कहा मैंने कहा मैं तो जब शुरू करता हूँ तो मैं मजबूती से शुरू करता हूँ कि मैं पाँच हज़ार पढ़ जाता हूँ मुझे ख्वाब में कोई आवाज़ से बात कर रहा है ठीक है सर इसके तबीर थोड़ा सा बताओ इसका क्या माना है इसका क्या करना चाहिए वालेकाम वरम वाज्टो साहब अल्लाह तक को सलामत रखे आपकी जिंदगी में बरकत दे और आपकी दरुद शरीफ से मोहब्बत को मज़ीद तरक्की दे आपका ख्वाब बहुत मुबारक रूहानी और नेक ख्वाब है आपने जो बात ख्वाब में देखी कि किसी ने आपसे कहा कि दरूद की तादाद बढ़ाओ ये बिल्कुल वाजारा है एक रूहानी पैगाम जो आपको अल्लाह और रसूल की कुर्बत के रास्ते में मज़ीद आगे बढ़ाने की दावत दे रहा है ये ख्वाब रूहानियत जिक्र और खास तौर पर दरुद शरीफ के हवाले से खालिस पैगाम हदायत है ख्वाब में दरूद की तादाद बढ़ाने का कहना इस बात की तरफ अशारा है कि आपको मजीद इस्तकाम मजीद जोक और मजीद अखलास के साथ दरुद पढ़ना है ये कोई आम बात नहीं कि ख्वाब में आपसे कोई दरुशरी बढ़ाने को कहे ये एक गैबी बिशारत है कि अल्लाह पाक आपको अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि सल्लाम की जिक्र से जोड़ना चाहता है जब बंदा ख्वाब में भी दरूद की बातें करे तो इसका मतलब है कि इसका बातिन दरूद से जुड़ चुका है ये मकाम सिर्फ अल्लाह के खास बंदों को मिलता है ये नीयत खुद एक रूहानी खजाना है जब इंसान नीयत करता है तो अल्लाह इस नीयत के मुताबिक आसान करता है। ये ख्वाब शायद इसलिए आया हो कि अल्लाह ताला आपको दोबारा मुकम्मल जोश शोक और इस्तकामत देने वाला है ताकि आप अपनी नीयत पूरी कर सकें। अब आपने दरूद की तादाद को किस तरह आपने तकसीम करना है अपने दिन के औकात में आप इस तरह करें फजर के बाद एक हजार मरतबा जोहर के बाद एक हजार असर के बाद एक हजार मगरब के बाद एक हजार ईशा के बाद एक हजार इसी तरह आप आसानी से रोजाना पांच हजार तक पहुंच सकते हैं हर दिन की तादाद लिखे जैसे दस हजार बावंजा सौ आठ सौ साठ वगैरह ये रूहानी महासबा आपको मसलसल आगे बढ़ाता है तो या अल्लाह मुझे दरूद के जिक्र में इस्तकामत मोहब्बत और लज्जत अता फरमा ये दुआ भी मांगा करे अगर कभी दिल घबराए सुस्ती आए तो याद रखे शैतान हमेशा दरूद से रोकना चाहता है क्योंकि ये सबसे ताकतवर जिक्र है तो ये कोई वली फरिश्ता या निकी की तरफ बुलाने वाली रूहानी हस्ती हो सकती है है जो आपको ख्वाब में बात करने वाली आवाज आई है तो इनकी पहचान सिर्फ एक चीज से होती है वो हमेशा अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाते हैं कभी भी दुनिया या नफ्स की तरफ नहीं लिहाजा ये ख्वाब आपकी रूहानी तरक्की के लिए आया है कोई डराओ नहीं बल्कि एक दावत है कि उठो वक्त है कि तुम अपने दरूद की रफ्तार दोबारा पालो भुट्टो साहब आपका ख्वाब बहुत कीमती है ये दरअसल एक रूहानी नौकरी की काल आई है जैसे किसी को लक्षरे दरूद में दोबारा एक्टिव ड्यूटी पर बुलाया जा रहा है अपने दिल को ताजा करें और दरूद की रोशनी में अपना रास्ता मजबूती से चलते जाए अगर आप चाहें तो मैं आपको एक दरूद बढ़ाने का रूहानी निज़ाम रोटीन इस पर वीडियो बना कर आपको दुरूद माई लाइफ यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूंगा जिसमें आसानी होगी अल्लाह आपके नसीब में कामिल दरूद वाले मकाम आता फरमाए आमीन या रबुल आलमीन अगर मजीद ख्वाब आए या दिल की हालत शेयर करना चाहे तो जरूर रखा इज़्ज़त तो की बारगा में दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब उठते बैठते चलते फिरते हर सांस के साथ नबी सलाम पर दरूद कसर से पढ़ने की तोफीक अताबुलआलमीन एक मरतबा मोहब्बत से कह लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व असहाबिहि व बारिक व सल्लम या अल्लाह जिस तरह तूने हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि सल्लम का उम्मती बनाया है इसी तरह हमें उन पर कसरत से दुरूद पढ़ने वाला उनसे सच्ची मोहब्बत रखने वाला और उनके बताए हुए रास्ते पर चलने वाला बना दे यारब हमें दरूद इब्राहिमी की नेमत को दिल से समझने उसकी अज़मत को जानने और उसके ज़रिए अपनी ज़िंदगी में सकून बर और नूर हासिल करने की तोफ़ीक अता फरमा या जो भाई जो बहने सुबह शाम दरूद इब्राहिमी का विरद करते हैं इनके रिजक में बरकतें अता फ़रमा इनके दिलों को अपनी मोहब्बत से भर दे इनके गुनाहों को माफ फरमा दे इनकी कब्रों को रोशन कर दे और इनके कफन को नूर से भर दे अल्लाह हमारी जबानों को हर लम्हा दरूद पाक से तर रख हमारे दिलों को मोहब्बत रसूल सल्हस से ज़िंदा रख हमारे घरों को दरूद की बरकत से जन्नत का टुकड़ा बना दे या रब करीम या रब करीम या अरहम रहीमन या अरहम रहीमन जिन्होंने दरूद को अपनी ज़िंदगी को हिस्सा बना लिया इनके मसाइल का हल फरमा इनकी दुआओं को कबूल फरमा और इन पर अपनी ख़ास रहमत की बारिश फरमा हमें इन लोगों में शामिल फ़रमा जो तेरे महबूब सल्लल्लाहु सल्ह्ल वसलम के खास गलाम हो जिनके कफन मैले ना हो जिन पर कब्र तंग ना हो जिनके लिए आखरत में राहत हो और जिन्हें क़यामत के दिन तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात नसीब हो आमीन या आलमीन इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा सदगह जारिया होगा दरूद माई लाइफ यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे السلام عليكم ورحمه الله وبركاته